يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. محترم حاضرین کرام اور خواتین اسلام، اللہ رب العالمین کا فضل اور اس کا احسان ہے کہ آج ہم نے 11ویں تراویح مکمل کی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس عبادت کو شرف قبولیت عطا فرما اور اس عبادت کو ہمارے لیے ذخیر آخرت بنا، آمین. آج کی تراویح کی نماز میں 21ویں پارے کا نصف اخیر آپ کے سامنے پڑھا گیا، جو کہ سورہ رحمان کی بقیہ آیات، اس کے بعد سورہ سجدہ اور اس کے بعد سورہ احزاب کی ابتدائی آیات پر مشتمل تھا. سورہ لقمان میں حضرت لقمان علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اور جب وہ آیات پڑھی جائیں اور ان کے بارے میں گفتگو نہ کی جائے تو بات سمجھ میں آنے والی نہیں، کیونکہ حضرت لقمان علیہ السلام کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جس انداز میں تذکرہ کیا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، وہ ایک نرالا تذکرہ ہے، اور ایسا تذکرہ کہیں اور آپ کو نہیں ملے. اور اس وجہ سے بھی یہاں ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام جن کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا وہ نبی نہیں تھے. عام طور پر قرآن کریم میں انبیاء کرام کا تذکرہ ایسے آتا ہے، اور پوری کی پوری پورا کا پورا رکوع کسی کے قول پر مشتمل ہو تو ایسا انبیاء کرام کے بارے میں ہوتا ہے. لیکن تعجب کی بات ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحت کے تعلق سے پورا رکوع موجود ہے، کئی آیات اس پر ہیں، بلکہ پوری سورت کا نام حضرت لقمان علیہ السلام کے نام پر پڑھا، اور وہ نبی نہیں تھے. اور ان کے نبی نہ ہونے کے دلائل بہت سارے ہیں. ایک دلیل یہ ہے کہ حضرت لقمان علیہ السلام غلام تھے، آزاد نہیں تھے، وہ غلام تھے، اور وہ اپنے مالک کے تحت رہا کرتے تھے، وہ خدمت کیا کرتے تھے، غلامی کیا کرتے تھے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو فہم عطا کیا تھا، ان کو ہنر عطا کیا تھا، ان کو علم اور سمجھ عطا کیا تھا، اور اس تعلق سے بہت سارے آثار اور بہت سارے قصے موجود ہیں اسرائیلی روایات میں جو لقمان علیہ السلام کی فقاہت اور ان کے علم اور ان کے حکمت کی طرف کے اوپر دلالت کرتے ہیں. انہیں قصوں میں سے ایک قصہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے مالک کے حکم کے مطابق ایک بکری کو ذبح کیا. ان کے مالک نے حضرت لقمان علیہ السلام سے کہا کہ اس بکری کے گوشت میں سے جو سب سے پاکیزہ گوشت ہو وہ تم لا کر کے میرے پاس حاضر کرو. چنانچہ لقمان علیہ السلام نے بکری کا دل اور اس کی زبان کا حصہ اپنے مالک کے سامنے حاصل کیا. پھر اس کے بعد ایک عرصہ گزرا اور کبھی دوبارہ بکری ذبح کرنے کی باری آئی تو مالک نے پھر حضرت لقمان علیہ السلام سے وہی بات کہی کہ آپ جائیے اور اس جانور میں سے جو سب سے زیادہ برا حصہ ہو گوشت کا وہ حصہ آپ میرے سامنے لا کر کے حاضر کرو. تو لقمان علیہ السلام کی فقاہت دیکھیں کہ آپ نے پھر سے دل کا حصہ اور زبان کا حصہ لا کر کے مالک کے سامنے حاضر کیا. جب مالک نے اس کو دیکھا تو بہت متعجب ہوا ہو کہ جب میں نے سب سے پاکیزہ حصہ منگایا تب بھی تم دل اور زبان کا حصہ لے کر کے آئے، اور جب سے سب سے برا حصہ جب میں نے منگایا اس وقت بھی تم دل اور زبان کا حصہ لے کر کے آئے، ایسے بات کیا ہے؟ تو لقمان علیہ السلام نے کہا کہ یہ دو حصے ایسے ہیں کہ اگر یہ دو حصے پاکیزہ ہیں تو پورا انسان پاکیزہ ہے، اور اگر یہ دو حصے خراب ہو گئے، خباثت کا شکار ہو گئے، تو پورا انسان خباثت کا شکار ہوتا ہے. اگر آپ کا دل خراب ہو گیا، آپ کی زبان خراب ہو گئی، تو آپ کچھ بھی کر لیں، کیسے بھی ہو جائیں، آپ اچھے انسان نہیں بن سکتے. لہذا دل کی حفاظت کرنا اور دل کی تطہیر اور اس کے تزکیے کی فکر کرنا، اور زبان کو نا یعنی چیزوں سے محفوظ رکھنا، کسی کو تکلیف دینے سے محفوظ رکھنا، کسی کو گالی دینے سے محفوظ رکھنا، یہ ایک مومن کی پہچان ہے اور یہ ایک مومن کا شیوا ہے اور اس کی زینت ہے. تو یہ واقعہ یہ بتاتا ہے کہ لقمان علیہ السلام کسی کے ماتحت کام کیا کرتے تھے، کسی کے غلام تھے. اور یہ میں نے دلیل کیوں ذکر کی؟ کیونکہ کوئی غلام نبی نہیں ہو سکتا، اس پر اہل علم کا اتفاق ہے. اللہ رب العالمین نبوت کی شان کو بہت عظیم رکھتا ہے. ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ رب العالمین نے نبی بنایا تو ایسے نبی نہیں بنایا کہ کہیں کسی علاقے میں محمد بن عبداللہ پیدا ہو رہے ہیں اور ان کو نبی بنا دیا جائے، بلکہ اللہ رب العالمین نے ان کا سلیکشن کیا تھا، ان کا انتخاب کیا تھا. جیسا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، ان اللہ نظر فی قلوب العباد، کہ اللہ رب العالمین نے بندوں کے دلوں کو دیکھا،
فوجد أن محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب عباده. تو محمد صلى الله عليه وسلم کے دل کو بندوں کے دلوں میں سب سے بہتر دل پائے. فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته. چنانچہ اللہ رب العالمین نے آپ کو اپنے نفس کے لیے منتخب کر لیا اور اپنے رسالت کو دے کر کے اپنے میسج کو دے کر کے دنیا والوں کی طرف بھیجا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب تھا, آپ کو اللہ رب العالمین نے چنا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے بنو اسماعیل میں سے چنا, بنو اسماعیل میں سے بنو کنانہ میں سے چنا, بنو کنانہ میں سے قریش میں سے چنا, قریش میں سے بنو ہاشم میں سے چنا, بنو ہاشم میں سے بنو عبد المطلب میں سے چنا, اور بنو عبد المطلب میں سے عبداللہ کا بیٹا. اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کا انتخاب کیا. تو نبیوں کا انتخاب بہت عظیم انتخاب ہوتا ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے نہ تو کبھی کسی عورت کو نبی بنایا اور نہ ہی کسی غلام کو نبی بنایا. جب بھی کوئی نبی بنایا اچھے خاندان کا, بہترین خاندان کا. ورنہ آپ دیکھو یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے جواب دیا کرتے تھے, اگر آپ سوچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلام ہوتے تو بالکل سائڈ کر دیتے ہوں, ذرا برابر بھی ان کی پرواہ ہی نہ کرتے کہ یہ کیا بات کہہ رہے ہیں, ان کی بات ہی سننے کو تیار نہیں ہوتے. تھوڑا موڑا جو لوگ سنتے تھے وہ اس وجہ سے کیونکہ آپ بنو ہاشم میں سے تھے, ان لوگوں میں سے تھے جن کی سرداری تھی مکہ کے اندر. مکہ کی جو بڑی بڑی جو ذمہ داریاں تھیں, سقایا تھا پانی پلانے کا, حاجیوں کو پانی پلانے کا, عمارہ تھا مسجد حرام کا مینٹیننس, یہ ساری ذمہ داریاں کس کے یہاں تھیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں. بڑا شریف خاندان سے آپ تعلق رکھتے تھے, اس لیے اس لوگ مجبور ہو جاتے تھے آپ کی بات کو سننے کے. تو لقمان علیہ السلام نبی نہیں تھے, وہ عام انسانوں میں سے تھے, اس بات کی دلیل ہے کہ وہ غلام تھے. اور لقمان علیہ السلام کے بارے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر صحابہ کرام مفسرین تابعین اور تبع تابعین وغیرہ کا قول ہے کہ لقمان علیہ السلام دیکھنے میں اچھے نہیں تھے, انتہائی کالے, اور کالے ہونے کے باوجود بھی کچھ لوگوں کا جو چہرہ رہتا ہے نا بڑا اچھا خوبصورت دکھتا ہے, لقمان علیہ السلام کا وہ بھی نہیں تھا. بلکہ آپ کے جو ہونٹ تھے وہ بڑے موٹے موٹے پھیلے ہوئے اور بکھرے ہوئے ہونٹ تھے. اسی طرح سے آپ کی ایڑیاں پھٹی ہوئی رہتی تھیں, پیر کی ایڑیاں پھٹی ہوئی رہتی تھیں, یعنی دیکھنے میں بھی لقمان علیہ السلام اچھے نہیں تھے. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین کا تقویٰ ان کے دل کے اندر ایسا تھا کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے محبوب بندوں میں سے تھے. اللہ رب العالمین کے اتنے مقرب بندے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان کا تذکرہ کیا. کب کے تھے؟ اس امت کے نہیں تھے, یہ پچھلی امت کے تھے. پچھلی امتوں میں کتنے عظیم لوگ گزرے, ان کا تذکرہ نہیں ہے قرآن میں. لیکن لقمان علیہ السلام کے غلام دیکھنے میں بھی اچھے نہیں, لیکن اللہ رب العالمین نے ان کا تذکرہ قرآن کریم کے اندر کیا. یہ اس بات کو بتاتا ہے کہ انسان کو اپنی شباہت پر اور اپنی شکل و صورت پر زیادہ محنت نہیں کرنی چاہیے, بلکہ اپنے دل پر زیادہ محنت کرنی چاہیے. انما ينظر الى اجسامكم ولا الى صوركم. اللہ رب العالمین تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا, تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. اللہ اگر دیکھتا ہے تو وہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے, تمہارے عمل کو دیکھتا ہے. اور اس سے ایک بات یہ بھی پتا چلی کہ انسان دیکھنے میں کیسا بھی ہو, اگر وہ اللہ رب العالمین کے لیے متقی ہے تو وہ ہمارے نزدیک بھی معزز ہونا چاہیے, ہمیں اس کی عزت کرنی چاہیے. تعصب کی بات ہے یہ, کم نظری کی بات ہے, اور یہ انتہائی جہالت کی بات ہے کہ انسان شکل و صورت کے اعتبار سے لوگوں کے درمیان فرق کرے, انسان خاندان کے اعتبار سے لوگوں کے درمیان فرق کرے, یا انسان علاقے کے اعتبار سے لوگوں کے درمیان فرق کرے. اگر کوئی شخص ان چیزوں کی وجہ سے لوگوں کے درمیان فرق کرتا ہے تو وہ سب سے جاہل انسان, اس نے علم کو سمجھا ہی نہیں, اس نے دین اسلام کو ہی نہیں سمجھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر کے آئے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے جانے کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد یہ تھا کہ آپ سارے اختلافات کو ختم کر کے تقویٰ کی بنیاد پر سارے لوگوں کو جوڑیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اے لوگوں, ہم نے تمہیں قبیلوں میں بنایا ہے, تمہارے خاندان بنائے ہیں. یہ حقیقت ہے, کوئی خان ہے, کوئی پٹھان ہے, کوئی سعید ہے, کوئی انصاری ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں. لیکن یہ اس لیے نہیں ہے کہ میں خان ہوں یا میں سرکین ہوں تو میں گھمنڈ میں مبتلا ہو جاؤں, اس لیے نہیں. لتعارفوا, یہ سب ایک دوسرے کو پہچاننے کے لیے. جیسے نام ہے نا ہمارے, میرا نام حامد ہے, آپ کا نام سعید ہے, عبداللہ ہے, تو عبدالرحمن ہے, کس لیے؟ فخر کے لیے تھوڑی. میرا نام حامد ہے تو کیا مسئلہ فخر کرو, آپ کا نام عبداللہ ہے تو کیا آپ اس پر فخر کریں گے؟ اور اگر آپ فخر کریں گے تو آپ عقل مند سمجھے جائیں گے, نہیں سمجھے جائیں گے. نام ہے, کس لیے؟ پہچان کے. اسی طرح خاندان ہے, خاندان کا بھی تعلق کسی سے, لیکن خاندان کو پتا نہیں کیا لوگ سمجھ لیتے کہ کیا چیز مل گئی. علاقے کو بھی پتا نہیں کیا لوگ سمجھ لیتے کہ میں ایسے علاقے میں پیدا ہوا تو میں اللہ کا بڑا محبوب بنا.
ये सब तफरीक जहालत वाली तफरीक है। इन अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, तुम में सबसे मुअज्जज अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक कौन है जो सबसे ज्यादा तकवी वाला है। दीन देखो आप, दीन अगर कोई दीनदार है, नमाजों का पाबंद है, रोजों का पाबंद है, तरावी का पाबंद है, दुरूस का पाबंद है, उससे हमें मोहब्बत हो जानी चाहिए, चाहे वो कहीं का भी रहने वाला, चाहे उसका खानदान कोई भी हो, चाहे वो पहले कुछ भी रहा हो, पहले मुसलमान ना भी रहा हो, तब भी उससे मोहब्बत हो जानी चाहिए। नॉन मुस्लिम हो, किसी भी हालत का हो, किसी भी स्टेटस का हो, माली एतबार से अच्छा होना अच्छा हो, लेकिन अगर दीन के एतबार से अच्छा है तो वो इस लायक है कि उससे मोहब्बत की जाए और उसकी उर्मत इख्तियार की जाए। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु भी ऐसे ही थे, हबशा ही के थे, गुलामों में से थे हजरत बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु। और आप भी देखने के एतबार से उतने अच्छे नहीं थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको कितना अजीम मकाम दिया कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु जैसा शख्स भी आपको क्या कहता था, सय्यदी कहकर के बुलाता, सर कहता था, सर आज के जमाने में सय्यदी सर के माना में एहतराम के साथ उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु बुलाते। और सिर्फ उमर बिन खत्ताब नहीं, अबू बकर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, अब्दुर्रहमान बिन औफ, जितने भी अजिल्ला सहाबे किराम थे, तमाम सहाबे किराम बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से बड़ी इज्जत से मिला करते थे, बड़े एहतराम से उनके साथ पेश आते थे, उनके लिए खास मजलिस में जगह बनाते थे। इसके लिए हबशी गुलाम के जो देखने में अच्छे थे, लेकिन उनका उनका जो मकाम है ना, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। तो लुक्मान अलैहिस्सलाम का तज़किरा ही हमारे लिए बहुत बड़ी नसीहत है। आगे उन्होंने क्या बातें कही वो तो है ही। अब देखिए हजरत लुक्मान अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने जिक्र किया, बोला कर आते ही ना लुक्मान अल-हिकमा, हमने लुक्मान अलैहिस्सलाम को हिकमत अता किया। हिकमत से मुराद दानाई, समझ, इल्म, सूझबूझ। गुनाह होने के बावजूद भी कुछ लोग बड़े काबिल बन जाते, बल्कि सहाबे किराम में आप देखो या ताबईन में और खासतौर पर मुफस्सिरीन में, अक्सर मुफस्सिरीन जो ताबईन में से ना वो सब गुलाम है। जैसे इकरिमा जो है अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द, वो गुलाम है। मौला इब्न अब्बास, नाफ़िअ जो है अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द, वो गुलाम में से, गुलामों में से। हसन बसरी रहिमहुल्लाह का नाम आप सुनते हैं, वो गुलामों में से, बड़े बड़े लोग गुलामों में से, गुलाम खानदान से। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऊंचा मकाम अता किया, ये मकाम इज्जत से मिलता है, तक़वे से मिलता है, इल्म से मिलता है। आप किस खानदान के, किस खानदान के नहीं है वो मैटर नहीं करता। तो हमने लुक्मान अलैहिस्सलाम को हिकमत अता की थी, आपा को वो चीजें नहीं मिली जो एक गुलाम को चीजें मिल गई। क्यों? अलिश्कुर लिल्लाह, ये कहा था हमने लुक्मान अलैहिस्सलाम को कि ये जो चीजें हम आपको अता कर रहे हैं आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। वाकई लुक्मान अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करने वाले। वमन यशकुर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, यहाँ शुक्र की बात है। तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि हमें शुक्र करने को कहा जा रहा है, इसका मतलब कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बदले में हमें हमसे कुछ मांग रहा है। अल्लाह ने हमें दिया है तो हमसे अल्लाह ताला बदले में मांग रहा है, अल्लाह ने हमें माल दिया है तो अल्लाह ताला ज़कात मांग रहा है। यहूदियों ने यही कहा ना जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया मन अल्लज़ी युक़रिदु अल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को कर्ज़े हसन दे। अल्लाह को कर्ज़े हसन देने का क्या माना था कि गरीबों पर खर्च करें, लोगों की मदद करें। तो यहूदियों ने अल्लाह सुब्हानहु व तआला की शान में गुस्ताखी करते हुए कहा कि तुम्हारा अल्लाह तो मोहताज है, गरीब है, कर्ज मांग रहा है, कर्ज कौन मांगता है, गरीब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लक़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन अल अग़निया, अल्लाह रब्बुल आलमीन को पता है उन लोगों की बात जो ये कहते हैं कि अल्लाह फ़क़ीर है और हम गनी हैं। या अय्युहन नास, आगे दूसरी सूरत में कहा या अय्युहन नास अंतुमुल फ़ुक़राउ इला अल्लाह, ऐ लोगो तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोहताज हो, तुम्हें जरूरत है अल्लाह सुब्हानहु व तआला की, अल्लाह को तुम्हें जर्रा बराबर भी जरूरत नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को जर्रा बराबर भी हमारी हाजत और जरूरत नहीं। इसलिए अल्लाह ने फरमा दिया कि कभी घमंड ना आए कि मैंने बड़ी दुआ कर ली और मैंने हक अदा कर दिया अल्लाह का। वमन यशकुर फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, जो शुक्र करता है वो अपने लिए शुक्र करता है, किसी और के लिए नहीं करता। वमन कफर फइन्नल्लाहा गनीयुन हमीद, और जो नाशुक्री करेगा तो फिर अल्लाह सुब्हानहु व तआला को तुम्हारे शुक्र की जरूरत भी नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन बेनियाज है और मुकाबिले काबिल। अल्लाह ने फरमाया इन तकफुरु अंतुम व मन फिल अर्ध जमीअ फइन्नल्लाहा लगनीयुन हमीद, अगर तुम और पूरी जमीन वाले दिल करके अल्लाह की नाशुक्री करें, कोई एक शख्स भी अल्लाह अल्लाह ना कहे, फिर भी अल्लाह सुब्हानहु व तआला को किसी की जरूरत नहीं, फिर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन गनी है और हमीद है, मुकाबिले तारीफ है। वह इस बात लुक्मान लिबनी, उसके बाद लुक्मान अलैहिस्सलाम का तारुफ कराने के बाद कहा कि लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत। अब यहाँ पर देखें जो नसीहत की गई है, हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम की जिस नसीहत का तज़किरा है वो नसीहत बड़ी अहम है, वो नसीहत अकीदे पर भी मुश्तमिल है, वो नसीहत वालिदैन की खिदमत पर भी मुश्तमिल है, वो नसीहत तक़वा पर भी मुश्तमिल है,
वो नसीहत मामलात पर भी मुश्तमिल है, वो नसीहत इबादात पर भी मुश्तमिल है, वो नसीहत अखलाक पर भी मुश्तमिल है। यानी आप ये कहें कि पूरा इस्लाम ही लुक्मान अलैहि सलाम ने अपने बेटे को सिखा दिया था इस नसीहत। क्या कहा लुक्मान अलैहि सलाम ने अपने बेटे से, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, सबसे बड़ी पहली नसीहत और बड़ी नसीहत, ऐ बेटे अल्लाह के साथ कभी भी शिर्क नहीं करना, इन शिर्क का ज़ुल्म अज़ीम, जो कि शिर्क बहुत बड़ा ज़ुल्म, बहुत बड़ा ज़ुल्म, ज़ुल्म की इंतहा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क किया जाए। क्यों ज़ुल्म किसको कहते हैं? ज़ुल्म इसको कहते हैं कि इंसान किसी चीज को उसकी जगह के अलावा किसी दूसरी जगह में रखे, उसको ज़ुल्म कहा जाता है। अब जैसे टोपी है, टोपी सर में पहनने की चीज, अगर मैं इसको पैर में पहन लूं तो आप मुझ पर हंसेंगे, आप मुझे बेवकूफ सा कहेंगे, इसी को ज़ुल्म कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का क्या हक है हमारे ऊपर? केवल अल्लाह की इबादत करें और उसी की इबादत करें, उसकी इबादत में किसी को शरीक ना करें। अब हम अगर अल्लाह सुभान व तआला के अलावा किसी और की इबादत करने लगते हैं, ये जुल्म है कि नहीं? और ये सबसे बड़ा जुल्म है, क्योंकि उसने हमें पैदा किया है, वही हमें जिलाता है, वही हमें खिलाता है, वही हमारे लिए सारे इंतजाम करता है, फिर भी हम जब गुनगाने की बारी आए तो किसी और की गुनगाने लगे, इन शिर्क का कबूल गुनाह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुआज़ इब्न जबल क्योंकि शिर्क तुम्हारी सारी इबादतों को खत्म कर देगा, सारी मेहनतों को ज़ाया कर देगा। अगर कोई इंसान 100 साल तक जिया हो, तौहीद पर जीता है, नमाजें पढ़ रहा है, एक वक्त की भी नमाज नहीं छोड़ा, इबादत कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, ज़कात का सब अदा कर रहा है, मरने से एक मिनट पहले कुफ्र कर दिया, शिर्क कर दिया, सब पानी, 100 साल की इबादतें उसकी जाया हो गई, ये शिर्क है, बहुत खतरनाक चीज है, इन शिर्क का ज़ुल्म अज़ीम। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया वसय्या लिल्इंसान बिवालिदैह, हमने इंसान को वालिदैन की इताअत करने और उनके साथ हुस्ने सुलूक करने की नसीहत की। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक का तज़किरा क्यों किया? यहाँ पर तज़किरा इसलिए किया क्योंकि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे थे पक्का के लोगों को, तो उस दावत में वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक की भी दावत थी, क्योंकि अखलाक की बहुत अजीम दलील है कि आप वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करें। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देते थे और किसी शख्स को उसके वालिदैन ईमान कबूल करने से मना करते थे, इस्लाम कबूल करने से मना करते थे, तो वो लोग वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक वाले मामले को ना गलत तौर पर इस्तेमाल करते थे। वो क्या कहते थे कि भाई मैं मुसलमान नहीं हो पाऊंगा, क्यों? भाई आप ही ना कहते हो कि वालिदैन की बात माननी चाहिए, इसलिए मैं वालिदैन की बात मान लूं, वालिदैन के साथ अच्छा मामला करना चाहिए, इसलिए मैं वालिदैन की बात मान लूं, मेरे वालिदैन राजी नहीं है। अब वालिदैन राजी नहीं है और आप ही कहते हो कि वालिदैन को नाराज नहीं कर सकते, तो मैं इस्लाम कबूल करके वालिदैन को कैसे नाराज करूं? ये असल में कोई दलील नहीं थी उनकी, ये भागने का एक तरीका था। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन जितने भी है ना, जिनको कुरान करीम में कई जगहों पर है कि वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करने के हमने नसीहत की है, तो वहां पर तज़किरा करने का मकसद ही है कि वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करना है, लेकिन कब तक? जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत में उनकी बात हो। जब वो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हुक्म देने लगे तो फिर वालिदैन हो कोई भी हो, हमें उसकी बात नहीं मानी। इसलिए अल्लाह ने फरमाया वसय्या लिल्इंसान बिवालिदैह, हमने इंसान को वाकई वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करने की वसीयत की है। क्यों? क्योंकि उसकी माँ ने उसको अपने पेट में मुश्किलें बर्दाश्त करके उठाया है, दो साल तक उसको अपनी छाती का दूध पिलाया, तो वाकई हमने नसीहत की है कि तुम मेरा भी शुक्र अदा करो कि मैंने तुम्हें पैदा किया और अपने वालिदैन का भी शुक्र अदा करो कि वो सबब बने। लेकिन इस बात को याद रखो कि मेरी तरफ ही पलट करके वापस आना है। उसके बाद फरमाया लेकिन अगर तुम्हारे वालिदैन तुम्हें शिर्क करने पर मजबूर करें, उस शिर्क पर मजबूर करें जिसका इल्म तुम्हारे पास नहीं है, फला तुते हुमा, तो उनकी इताअत नहीं करना। वसाहिबुहुमा फिद दुनिया मारूफा, हाँ दुनियावी मामलात में उनके साथ अच्छाई करना, लेकिन दीन में किसी के साथ समझौता नहीं। वत्तबि सबील मन अनाब इलैह, और जिन लोगों ने मेरी तरफ रुजू किया उनके रास्तों की पैरवी करो। मतलब पहले के लोग भी क्या वो उनके वालिदैन राजी हो जाते थे इस्लाम कबूल करने पर? नहीं होते थे, लेकिन उसके बावजूद वो इस्लाम कबूल करते थे, अपने वालिदैन से इजाजत लेने नहीं जाते थे कि आपकी इजाजत हो तो मैं इस्लाम कबूल कर लूं, आपकी इजाजत हो तो मैं कलिमा पढ़ लूं, कोई गैर मुस्लिम वालिदैन इजाजत देंगे नहीं देंगे। वसाहिबुहुमा फिद दुनिया मारूफा वत्तबि सबील मन अनाब इलैह ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون, फिर तुम सब लौट करके मेरी तरफ आओगे और मैं तुम्हें तुम्हारे अमल के बारे में बाखबर करूंगा। सादी बीमारी कर दी अल्लाह तआला के बारे में आता है
कि वो जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो वो अपनी वालिदा के साथ बहुत अटैच थे और बहुत ज्यादा उनके साथ अच्छाई का मामला करते थे, उनके साथ मिलकर के खाते थे, बहुत गहरा रिश्ता था, बहुत गहरा रिश्ता था। लेकिन जब साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया तो उनकी वालिदा नाराज़ हो गई। अब उन्होंने नाराज होकर के ये कहा कि देखो तुम इस्लाम छोड़ दो। साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता। उन्होंने धमकी दी, उनकी वालिदा ने धमकी दी, कहा कि देखो अगर तुम इस्लाम नहीं छोड़ोगे, अपने आबा और अजदाद के दीन पर नहीं आओगे तो मैं खाना पीना छोड़ दूंगी। तो साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को समझाते रहे कि नहीं, तुम्हें खाना पीना नहीं छोड़ना चाहिए, आप खाते पीते रहो, मुझे इस इस्लाम को कबूल करने दो क्योंकि ये इस्लाम मुझे पसंद आया, इसकी तालीमात मुझे पसंद आई। एक दिन हुआ समझाते रहे, दो दिन हुआ समझाते रहे, लेकिन उनकी वालिदा ने कुछ भी नहीं खाया। जब तीसरा दिन हुआ और हालत उनकी वालिदा की खराब होने लगी तो साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सख्त मौके इख्तियार किया और अपनी वालिदा के पास गए और जाकर के कहा कि अम्मी जान आप एक बात सुनिए, ये जो इस्लाम मैंने कबूल किया है ना, मैं इस इस्लाम से तो फिरने वाला नहीं, आपकी हालत ऐसी है कि आपके ऊपर मौत आ सकती है, आपके ऊपर मौत भी आ गई तब भी मैं इस इस्लाम से फिरने वाला नहीं, और सिर्फ एक मौत नहीं, अगर इसी तरह से आपको 100 जिंदगियां मिले और 100 मौतें आपको मिल जाए फिर भी मैं इस्लाम से फिरने वाला नहीं हूँ, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप खाना पीना शुरू करें। जब साद बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इस इस्तेक़ामत को उनकी वालिदा ने देखा तो वो पीछे हटे और उन्होंने खाना पीना शुरू कर दिया। ये इस्तेक़ामत ही सहाबे किराम, कोई भी हो देखो इस्लाम के लिए हम किसी से समझौता नहीं कर सकते। हम छोटी छोटी बातों पर ना रिश्तेदारों के चेहरे देखने लग जाते हैं, फर नाराज हो जाएगा, ये कर देगा, वो कर देगा। कुछ नौजवानों को हमारे दीन समझ में आ जाता है, तौहीद समझ में आ जाती है, मनहज समझ में आ जाता है, अकीदा समझ में आ जाता है, लेकिन अपने घर वालों से वो लुहा लेने को तैयार नहीं रहते, अपने घर वालों की मुखालफत बर्दाश्त करने को तैयार नहीं रहते। घर वाले क्या बोलेंगे कि तुम उन लोगों में हो गया, तू कब्रों में नहीं जाता, तू ये नहीं करता, तू वो नहीं करता, ये सब कौन सुनेगा, ये सब कौन बर्दाश्त करेगा। इसी चक्कर में लोग सही अकीदे को कबूल नहीं करते, सही इस्लाम को कबूल नहीं करते। देखो एक जिंदगी है, एक जिंदगी है और ये इम्तिहान वाली जिंदगी, और यही तो इम्तिहान है कि आप उन लोगों को नाराज करके रबीन को राजी करो, यही इम्तिहान है ना, वरना सबके लिए जिंदगी आसान हो जाती तो फिर इम्तिहान का फायदा क्या है। लिहाजा रिश्तेदारों के चेहरे देखना बंद करो, अपने वालिदैन के चेहरे देखना बंद करो, जो हक है वो हक है, वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक जरूरी है, उनकी इज्जत जरूरी है, उनका एहतराम जरूरी है, आप उनके साथ बदतमीजी मत करो, बदतमीजी करने के लिए नहीं कह रहा, लेकिन जहां पर आप हक है आप हक बात से नहीं हट सकते। लोगों ने सलाम ने आगे नसीहत किया, बोले या मेरे बेटे इन हालतों को इस बार हब्बत मिन खौदर फतकुन फी सखरत हो फी السماوات او في الارض ياتي بها الله, नसीहत की तक्वा की नसीहत करने के, बेटे देखो अगर तुमने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खिलाफ कोई काम किया ना, तो वो नाफरमानी अगर तुमने बहुत छुप करके भी किया हो और बहुत थोड़े मकदार में भी किया, मिसबाल हब्बति मिन खर्दल राई के दाने के बराबर भी अगर वो तुम्हारा गुनाह हो, और चाहे वो आसमानों में हो और फतकुन फी सखरा, और चाहे वो गुनाह तुमने किसी चट्टान में जाकर के किया हो या आसमानों में किया हो या जमीन में किया हो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस गुनाह को तुम्हारे सामने ला करके हासिल कर दे। लिहाजा हमेशा जहां भी रहो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहो, इन्नल्लाह लतीफुल खबीर, अल्लाह बारीक बीन है और खबर रखने वाला। या बोलेगा उसके बाद इबादत की नसीहत, कहा कि ऐ मेरे बेटे अकीमिस सलाह, नमाज की पाबंदी किया करो। देखो कैसे किसी नसीहत करो, या बोलेंगे अकीमिस सलाह, नमाज की पाबंदी किया करो, वअमुर बिल मारूफ, हमेशा अच्छाई का हुक्म दिया करो, वनहा अनिल मुनकर, और जब भी कोई गलत काम देखो फौरन उसको खत्म करने की कोशिश किया करो, उससे रोकने की कोशिश किया करो, वस्बिर अला मा असाब, और जो भी मुसीबत तुम्हें पहुंचे उस पर सब्र किया करो, इन नजारी का मिहास सुनो। अगर ये सब काम तुम करने लगे फिर बहुत उमदा काम है, बहुत ऊंचे ऊंचे और बड़े अजीम काम है। यह अबरा तो सा इन खद का लिनास, उसके बाद अखलाकी एतबार से नसीहत। आपने फरमाया कि तुम अपने चेहरे को लोगों की वजह से मत मोड़ो, या तो सा इन खद का लिनास के दो मफहूम, एक ये कि कान को भुला देना लोगों को देख करके, तफक्कुर से पाछे चीर करके गुस्सा होकर के हकीर जानते हुए किसी के ऊपर गुस्सा निकालना, ये काम भी अखलाक के खिलाफ है। इसी तरह से चेहरे को फेर देना, कान को फेर देना, उसका मफहूम ये है कि कोई सामने से आ रहा है और आप उसकी तरफ तवज्जो ही ना करो, आप उसकी तरफ मिल भी करो सलाम भी करो लेकिन उसकी तरफ तवज्जो ना करो। अदब ये है कि अगर आप किसी से मुसाफा करो ना तो आंख से आंख मिलनी चाहिए ताकि पता चले कि आप उसको तवज्जो दे रहे हो, आपने उसको हकीर नहीं समझा है।
कुछ लोग रहते हैं जो मुसाफा करते हैं, सलाम करते हैं, लेकिन आपकी तरफ तवज्जो भी नहीं करेंगे, इग्नोर करेंगे आप। ये चीज नहीं होनी चाहिए अखलाक के खिलाफ। वला तुसाइल खद्दक बिल्नास वला तमशी फिल अर्दि मरहा, और जब चलो तो सकीना की चाल चलो, वकार के साथ चलो, तकब्बुर के साथ मत चलो, जैसा कि इबादत रहमान की सिफात में जिक्र किया गया था कि जमीन पर अकड़ करके मत चलो। अल्लाह रब्बुल आलमीन घमंडियों को और तकब्बुर करने वालों को, फख्र जताने वालों को पसंद नहीं करता, फख्र करने वालों को भी अल्लाह पसंद नहीं करता। हमें ना अपने ऊपर फख्र करना चाहिए और ना ही अपने किसी चीज पर फख्र करना चाहिए, फख्र नहीं करना चाहिए, फख्री अल्फाज भी नहीं आने चाहिए। अपने एंकल्स जो जिक्र करते हैं ना बच्चों को खासतौर पर, आई एम प्राउड, मैं फख्र कर रहा हूँ आपके ऊपर, बच्चों की हौसला अफजाई के लिए कलिमा कहा जाता है, लेकिन ये कलिमा दुरुस्त नहीं है। आप ये मत कहो कि मैं आप पर फख्र करता हूँ, ये तकब्बुर वाला जुमला है। आप ये कहो कि माशाल्लाह तबारक अल्लाह, अल्लाह बरकत दे, आप और अच्छा काम करो और आप बेहतरीन काम करो, ये दुआएं आप दो, ये आई एम प्राउड ऑफ यू, क्या मतलब मैं आपके ऊपर फख्र कर रहा हूँ, क्या मतलब नहीं। कल को वो कुछ और करेगा तो फिर आप क्या करेंगे, प्राउड की जगह पर कौन सा लफ्ज आएगा, जिल्लत का लफ्ज आएगा, नहीं। ऐसे जुमले पर आप इस्तेमाल करो कि वहां से एग्जिट का दरवाजा आपको दिखाई नहीं दे। और जब चलो तो मियां नबी की चाल चला करो, मुखदूद मिन सौत, जब बात करो तो आवाज बस्त रख करके बात किया करो, नीची आवाज रख करके बात किया करो, बहुत ज्यादा चिल्लाना, बहुत ज्यादा शोर मचाना और बहुत ज्यादा ऊंची आवाज में बोलना, ये चीज दुरुस्त नहीं। इनका सबसे बुरी और नापसंदीदा आवाज गधों की आवाज, तो गधों की तरह से टेढ़े मत किया करो, आवाजें ऐसे मत निकाला करो, बल्कि अच्छी आवाज रखो, अच्छे जबान रखो, अच्छे अल्फाज के साथ लोगों से खिताब करो, ऐसा बोलो कि लोग आपकी तरफ झुके चले आए, खींचे चले आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसा बोलते थे, कितना प्यारा बोलते थे कि जो भी आपसे एक मरतबा बात कर लेता था वो आपका हरीस हो जाता था, आपके करीब आ जाता था, आपसे दूर नहीं भागता था। इस तरह के अल्फाज और इस तरह के अखलाक होने चाहिए। तो आप देखो अकीदे की नसीहत की, उसके बाद तक़वा की नसीहत की, फिर इबादात की नसीहत की, फिर उसके बाद अखलाक की नसीहत की। अपने बेटों को ऐसे ही समझाना चाहिए। आज हमने बेटों के हाथ में मोबाइल दे दिया, मोबाइल उनको सब कुछ समझा रहा है, मोबाइल में उनको सिखा रहा है कि क्या करना है क्या नहीं करना। हम बच्चों के साथ कभी बात नहीं करते, हम बच्चों को कभी समझाने की कोशिश नहीं करते। बच्चे बड़े हो जाए, समझ बूझ के काबिल हो जाए, एक एक बात पर उनको नसीहत करो। और आप ये मत देखो, कभी कभी ऐसा होता है ना कि आप बच्चे को नसीहत करो और बच्चा मानता नहीं, बाकी हो चुका होगा, फिर भी आप नसीहत करो, एक ना एक दिन उसको समझ में आएगा नहीं अब्बा बहुत अच्छी बात किया करते। हो सकता है आप ना रहो, चाहे आप शहर में ना रहो या दुनिया में ना रहो, तो आपकी बात उसको याद आएगी, कभी ना कभी अटैचमेंट होगा, मोहब्बत होगी और वो आपकी बातों को याद करके आपसे मोहब्बत कर बैठेगा, वो आपके लिए दुआएं करेगा। लेकिन अगर आपने बच्चे को अगर दुनिया में लगा लिया और ये नसीहतें नहीं की, तो यकीनन आप इस बात को याद रखिए कि आपके बच्चे आपको बुरा भला कहें, कहेंगे कि बाप ने पता नहीं क्या किया, हमें पूरी जिंदगी उसने जॉब पे लगा दी, हम लोगों पर उसने तवज्जो ही नहीं, कभी ये नहीं बताया कि दाहिने हाथ से खाना खाना, कभी ये नहीं बताया कि बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खाना है। बुरा बोलेगा बच्चा आपको, बल्कि गालियां भी देगा अगर वो दीन पर नहीं है, तो अगर दीन पर है तो वो दुआ करेगा और उस दुआ की वजह से आपके दर्जात में इजाफा होगा। लेकिन अगर आपने उसको उसकी दीनी तरबियत नहीं की है तो वो आपको कहीं से भी मोहब्बत नहीं करेगा, और अगर आपका तस्करा भी करेगा तो बुरे अंदाज में तस्करा करेगा। लिहाजा अच्छे बाप बनना है, नसीहत करना है, वसीयत करना है। अल्लाह सुभान व तआला से दुआ है, इलाह अलमीन तो हम सबको इन तमाम खैर के कामों के करने की तौफीक अता फरमा, इलाह अलमीन तो हम सबको इस बात की तौफीक अता फरमा कि हम अपनी ज़ुर्रियत की और अपनी तरबियत, अपने आलो औलाद की और अपनी नस्ल की तरबियत और उनकी हिफाजत करें। इलाह अलमीन सबकी हिफाजत फरमा, सबकी इस्लाह फरमा। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।